भाई कब से देख रहा हूँ गुड़िया रानी की दिख नहीं रही। ओए बाप रे, ये क्या हो रहा है। अरे पापा बहुत भूख लगी थी, कब से सोच रही हूँ चिकन खाने का। किचन प्री शुरू कर दिया, मजा आ रहा है। ओले बाप रे, बहुत काम को लगाते ये लोग। मुझसे कब से कपड़े धोते जा रहे हैं। कुछ तो करना पड़ेगा इनका यार। बहुत कमर में भी दर्द होने लगा यार। अरे वाह, कपड़े में तो 1000 रुपए का नोट निकला। अब तो मजा आएगा, आज तो बहुत पार्टी शार्टी होगी। और जल्दी से छुपा लेती है वरना पापा आ जाएगा। धोते जाओ दो। अरे चुटकी तूने मेरे 1000 रुपए देखे? नहीं पापा, मैंने तो नहीं देखे।